पापा जी हिचकी आ रही है, लो पानी पी लो। थैंक यू। पानी पीना को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? हिचकी आना। हिचकी आने को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? दोस्तों हिचकी आने को इंग्लिश में क्या बोलेंगे, दिशा का सवाल है। थैंक यू बेटा पानी के लिए, थैंक यू। तो हिचकी आना को इंग्लिश में कहते हैं हैव ए हिकअप। हैव अ हिकअप, क्या कहते हैं? हैव ए हिकअप। हैव ए हिकअप। यस। मुझे हिचकी आ रही है, आई एम हैविंग अ हिकअप। तुम्हें हिचकी आ रही है, यू आर हैविंग अ हिकअप। उसे हिचकी आ रही थी, ही वाज हैविंग अ हिकअप। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन लिख के बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, बहुत से लोगों को शेयर करें, और चैनल नए तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरी हिचकी अभी भी गई नहीं है। जाओ एक गिलास पानी और ले आओ। ओके ओके प्लीज गो। थैंक यू दोस्तों।